So once again, good morning to all. Before starting today's class, we will have a recap on our last day's class. So last day we were discussing nuclear energy. Take care. Within 1 minute we will finish it, then we will move forward with today's topic. So before nuclear energy, we had discussed the biogas plant, how it is constructed, how it is advantageous, where it should be set up. And after that, we had seen its products. Product means simply even the residue that is the remaining can also be used as the natural manure in our fields to improve the crop production. After that, we had started nuclear energy. So now I would like to start, open my video, and then we will move forward. So with the nuclear energy, we will have a revision and then we will move forward after whatever we had discussed yesterday. Okay, it's clear. So now, see, we were discussing nuclear energy. Just joined the class earlier, okay? It creates disturbance in between the class. I just wait for 4 or 5 minutes. So you need to join within that duration. So just see, nuclear energy, in which we had discussed what is nuclear energy. Two types of nuclear energy had been discussed, nuclear fission and nuclear fusion. So here, if we talk about the differences between the fission and fusion reaction, we will have that at last. But before that, we need to know about the details. Details means we had seen the places where it is generated is simply nuclear power plants, or it is also known as atomic power station. These are the places where nuclear energy is harnessed by using nuclear reactors. Just see, nuclear reactor. These are the devices or the machineries in which nuclear energy or nuclear reactions takes place to produce nuclear energy. Nuclear reactor. And after that, we had seen that it is very, very dangerous if there is any leakage, or you can say if it is not handled safely, it can cause a lot of destruction. So how to simply keep the population safe through the nuclear radiations? We have heard the term radiations. These radiations are very, very harmful for the living organism, living animals as well as plants. So while set up these nuclear power plants or atomic power stations, we need to take care of such of the things. That's why it is set up mainly in the remote area. It is very, very safety arrangements are prepared so that if there is any radiation, that can be prevented, that can be minimized so that the population can't be affected. Many times we have heard about the leakage. So here, these are the places, points we need to know. Our target is to differentiate between nuclear fission and fusion. Yesterday we had also shown the nuclear fission, in which we had shown how the heavier nucleus is bombarded with slow neutrons so that it can break up. Of course, heavier nucleus means many like uranium, some other also, but especially
the material which we use, that is uranium. And this uranium we had seen 92U235 and 92U238. These are the isotopes of uranium in which we use this 92U235. This material is used for the production of the nuclear energy. So you need to know these points. Sometimes it may be asked that out of these two isotopes of uranium, which one is used for the production of energy or electricity? So you can write this. Okay. Now, if we see about the production of the uranium, this is, we had seen yesterday, I had asked question that this is one of the rarest element on the earth, very rarest and very less amount it is present on earth, on the earth. So in India we had seen it's mainly taken out from the Jaduwada of Jharkhand. So as far as its capacity is concerned, capacity means simply we are talking about the calorific value. Calorific value means if you burn 1 kg of coal, if you burn 1 kg of wood, will both provide or release the same amount of energy? Of course, no. So that is measured in the term of the calorific value. So nuclear power plants utilize the simply uranium for the production of the nuclear energy. Then we will see in between, again and again it creates problem. I have just told that join earlier the classes, in between it creates problem. Just see. So we will discuss here regarding the calorific value. How? So just see, this is the point. 1 kg, we are talking about a particular mass, 1 kg of U235. Suppose if you use 1 kg U235 material, what will be the amount of the energy produced? We will compare it. Just see, 1 kg of U235 is simply can, just see, this is how, on the basis of comparison with coal, we can understand that what is its capacity, what is its calorific value. Just see, 1 kg of U235 can produce energy as, kitna produce karega ji? To as much energy, is produced by, we will just compare with the coal, as much energy is produced by, now this is uranium. Now instead of this, to produce the same amount of energy, what will be the required amount of the coal? 2500 tons. Just see, 1 kg of U235 can produce energy, as much energy is produced by burning of, by using or burning, you can say, using or burning of 2500 tons. अब कहेंगे कि सर 2500 टन्स कितना होगा, तो इसमें अप्रॉक्स हम कर देते हैं 25 इतना केजी, देख लो ये 4-5 25/50 इतना केजी कोल को अगर हम बर्न करते हैं तो प्रोड्यूस एनर्जी, एज मच एज एनर्जी प्रोड्यूस बाय यूजिंग बर्निंग ऑफ 2005 टन्स ऑफ कोल। देख लो, इसको और शॉर्ट में यहां लिख सकते हो, 2.5 × 10⁻⁶ 6 केजी इतना कोल जलाएंगे तो जो अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी मिलेगा वो इतना यूरेनियम एक ही केजी के बराबर होगा। देख लो कितना बड़ा अमाउंट है,
तो ये एक एडवांटेज होता है जी कि न्यूक्लियर एनर्जी का, न्यूक्लियर एनर्जी का तो मैक्सिमम डिसएडवांटेजेज हैं, लेकिन यही सबसे बड़ा एनर्जी का एडवांटेज है कि इवन द स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरेनियम कैन प्रोड्यूस द ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी। सोच लो 1 kg इतना केजी कोल के बराबर प्रोड्यूस कर रहा, तो अगर हम इतना केजी यूरेनियम रखें तो हाउ मच एनर्जी कैन बी प्रोड्यूस्ड। तो दिस इज वन ऑफ द एडवांटेजियस पार्ट, अदरवाइज इट्स मेनली रेडियो रेडिएशन दैट इज हार्मफुल रेडिएशन। इट्स नीड्स द वेरी हाई कॉस्ट फॉर इट्स सेटअप, द मशीन्स ऑल द थिंग्स नीड्स द अमाउंट दैट इज द ह्यूज अमाउंट शुड बी रेडी फॉर इट्स सेटअप। तो दिस इज ऑल अबाउट द कंस्ट्रक्शन, सॉरी कंस्ट्रक्शन नॉट, अमाउंट हाउ इट कैन बी प्रोड्यूस एंड दिस मेनली आवर टारगेट इज टू सिंपली डिफरेंशिएट बिटवीन फिजन एंड फ्यूजन। नाउ फिजन ऑलरेडी वी हैव डिस्कस दैट व्हेन द हेवियर न्यूक्लियस ऑफ यूरेनियम 235 इज बॉम्बार्डेड विद स्लो न्यूट्रॉन्स देन इट स्प्लिट्स इनटू टू और मोर लाइटर न्यूक्लियाई एंड अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिलीज व्हिच इज फर्दर यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। एंड नाउ द फ्यूजन, वी विल कम टू द पॉइंट ऑफ न्यूक्लियर फ्यूजन। जस्ट सी न्यूक्लियर फ्यूजन इट इज जस्ट अपोजिट इन द डेफिनेशन। दिस टाइम व्हाट हैपेंस, फ्यूजन टू और मोर लाइटर न्यूक्लियाई कंबाइन टुगेदर टू फॉर्म अ ह्यूज न्यूक्लियस और अ बिगर और हेवियर न्यूक्लियर। जस्ट सी दीज आर लाइटर न्यूक्लियाई दीज एंड दिस इज हेवियर न्यूक्लियस प्लस अ लॉट ऑफ एनर्जी। आवर टारगेट इज टू हार्नेस टू यूटिलाइज दिस एनर्जी विच हैव वेरी वेरी ह्यूज अमाउंट। इन द केस ऑफ फिजन वी हैव सीन अबाउट 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी वाज प्रोड्यूस इन द केस ऑफ फिजन रिएक्शन, न्यूक्लियर फिजन। सो दिस इज द फ्यूजन। यू कैन जस्ट एक्सप्लेन व्हाट इज न्यूक्लियर फ्यूजन, व्हेन टू लाइटर न्यूक्लियाई कंबाइन टुगेदर टू फॉर्म अ हेवियर न्यूक्लियस अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज प्रोड्यूस विच कैन बी यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। दिस इज कॉल्ड न्यूक्लियर फिजन। सो आवर टारगेट इज इन बोथ द केसेस दिस एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड। सो इफ यू यूटिलाइज, इफ यू कंपेयर दैट फिजन एंड फ्यूजन इन बोथ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी, ह्यूज मीन्स टेक केयर, 1 kg यूरेनियम इज प्रोड्यूसिंग 2500 टन्स लार्जर और मोर एज द अमाउंट ऑफ, सॉरी एज द 1 kg एंड 2500 टन्स कोल बोथ आर प्रोड्यूसिंग इक्वल अमाउंट। सो ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस इन बोथ द केसेस, बोथ एनर्जीज आर ह्यूज, बट इफ बोथ आर कंपेयर्ड फिजन फ्यूजन इन विच द एनर्जी प्रोड्यूस विल बी मोर। कैन यू एनीवन टेल मी, टेक केयर, इन फ्यूजन एंड फ्यूजन बोथ अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज प्रोड्यूस, बट इफ यू कंपेयर देन आइदर इन फ्यूजन और फिजन द एनर्जी प्रोड्यूस्ड इज मोर। कैन एनीवन टेल मी इन विच मोर एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड, एनीवन? बोलो जी, अनम्यूट करो और बोलो, एनीवन? नो, फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन दिस, ओके, करेक्ट, वेरी गुड। सो इन न्यूक्लियर, यस यस, फ्यूजन, इन फ्यूजन
मोर एनर्जी प्रोड्यूस्ड इन कंपैरिजन टू फ्यूजन। टेक केयर, फ्यूजन के तुलना में फ्यूजन में ज्यादा हो रहा है, लेकिन फ्यूजन में भी बहुत ज्यादा है। ये जब दोनों में कंपेयर कर रहे हैं तब फ्यूजन इज प्रोड्यूसिंग मोर एनर्जी, लेकिन ऐसे ये कम नहीं है, दूसरे से तुलना करो तो बहुत ज्यादा है। चलो अब हम आते हैं आगे बढ़े, सबसे लास्ट में हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे जी। अभी हम लोग जो भी इससे रिलेटेड पॉइंट्स है वो सारे चीज हम लिख ले, जान ले, फिर लास्ट में हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब आ जाते हैं कि न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो स्टेशंस हैं, ऊपर हेडिंग दी है ये एटॉमिक पावर प्लांट्स, एटॉमिक पावर स्टेशंस और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स इन इंडिया। इंडिया में कहाँ कहाँ है, एनसीईआरटी में सब दिया हुआ है, देख लेना। कुछ साइड बुक में देखोगे तो उसका कैपेसिटी भी दिया है कि सर यहाँ पे है तो व्हाट इज द अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट कैन बी अचीव्ड और दैट हैज बीन प्रपोज्ड। तो बहुत सारे हैं, हम लोग देखें वन बाय वन। तारापुर एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है, देख लेना, तारापुर महाराष्ट्र। तारापुर जो हमारा एटॉमिक पावर प्लांट है वो महाराष्ट्र में है। उसके बाद राणा प्रताप सागर ये राजस्थान में है, राजस्थान में राणा प्रताप सागर का नाम हम लोग सुने हैं, ठीक है। उसके बाद है कल्पक्कम, तुम लोग नाम सुना होगा, तमिलनाडु में पड़ता है, तमिलनाडु। नरोरा भी है यूपी में, कैगा है, काकरापार है, बहुत सारे हैं, तुम लोग 3-4-5 कम से कम लिख लेना, या एनसीईआरटी में जो दिया हम तो कहेंगे सब लिख डालो, कम से कम ज्यादा लिखेंगे तो हमको 3-4 तो याद रहेगा ना। काकरापार ये हो गया गुजरात, काकरापार कहाँ है, गुजरात में। फिर एक है कैगा, कैगा है वो कर्नाटका बेंगलोर जो है, कर्नाटका। ये सब एटॉमिक पावर प्लांट्स हैं जो कि इंडिया में है। तो एक दो पॉइंट पूछता है कि वेयर दे हैव बीन सेट अप, एक लिख लो नरोरा, नरोरा हमारा है यूपी में, उत्तर प्रदेश, यूपी लिख लो, शॉर्ट में पकड़ में आ जाएगा। तो दीज आर द न्यूक्लियर पावर प्लांट सेट अप इन आवर कंट्री मींस इन इंडिया, और ये सब मिलाकर वॉट एवर अमाउंट इज प्रोड्यूस ऑल आर लेस देन 3%। ये सब मिल करके भी जो प्रोड्यूस कर रहे हैं ना, तो ये भी हमारा लेस देन 3% ही है। इसका मतलब स्टील वी आर नॉट यूटिलाइजिंग टू मच स्टेशंस और एटॉमिक पावर स्टेशन फॉर द प्रोडक्शन ऑफ आवर नीडेड अमाउंट ऑफ एनर्जी। कहेंगे सर हमारे कंट्री में कम है, तो ऑफकोर्स अकॉर्डिंग टू द सप्लाई, अकॉर्डिंग टू द अवेलेबिलिटी ऑफ द रॉ मटेरियल, ईच एंड एवरी कंट्री इन द वर्ल्ड इज यूटिलाइजिंग। लाइक वी हैड गॉन थ्रू द टर्म डेनमार्क, डेनमार्क इज प्रोड्यूसिंग 25% ऑफ इट्स होल एनर्जी बाई द रिन्यूएबल, that is the wind energy. So we are just to see the availability in our country, we are having a number of amount, an abundance amount of the coal, so we are utilizing coal. But if we will have this 3% is not very very less, if we are utilizing the whole resources present as in the form of uranium, then we are able to produce up to this level. If you talk about the other countries in the world, sir, they are producing up to 75%. Take care. They are producing up to 75% of the
टोटल एनर्जी ऑफ दियर रिक्वायरमेंट इट मे वैरी सम कंट्रीज प्रोड्यूस 30% सम 40 सम 50 60 70 बट अप टू 75% ऑफ द एनर्जी इज हार्नेस बाय यूजिंग न्यूक्लियर रिएक्शन सो वी विल हैव अ डिस्कशन रिगार्डिंग दैट जस्ट सी दिस इज इन आवर कंट्री यू नीड टू नोट डाउन इट शुड बी मेंशन वी आर जस्ट मूविंग दिस इज लेस देन 3% यू नीड टू नोट इट डाउन ओके नाउ As far as other countries in the whole world are concerned, just see Germany, Japan, Finland, Switzerland, USA. UK, these are some of the countries which are mainly industrial countries. You can say Germany, Japan, Finland, UK, USA, Switzerland, Belgium. These are mainly industrialist countries. Industrial, यहाँ पे industrial बहुत सारे हैं, बहुत high-fi ये सब countries हैं. ये जो यूटिलाइज करेंगे ना दैट विल बी इन बिटवीन द रेंज ऑफ 30-75% ओके हंगरी इटीसी दे प्रोड्यूस अबाउट 30-75% एनर्जी थ्रू न्यूक्लियर एनर्जी और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स यू कैन से थ्रू न्यूक्लियर एनर्जी और थ्रू न्यूक्लियर पावर स्टेशन जस्ट सी दिस इज जस्ट फॉर इंट्रोडक्शन और थ्रू द नॉलेज दैट द टोटल एनर्जी इन आवर कंट्री इज प्रोड्यूस्ड इज स्टिल इट इज लेस देन 3% But these countries, which are mainly the industrialized countries, all are mainly required huge amount of energy to run the heavier machines, to run the industry that have been set up there. Okay, so these are some information you need to mention it in your note copy. Okay. This may vary. You know that these are not constant. The amount may vary. Suppose in our country, if some power station have been set up newly, then the amount produced or percentage may change. So it may vary time to time. Okay. So just note down. Now we will move forward with the discussion regarding the difference between fission and fusion. So just come to the next point. You need to make a column. I will tell you the points. You need to just write one by one. I will just tell you. You have to note it on your note copy. Just see heading. This is the last topic. Differentiate between न्यूक्लियर फिजन एंड फ्यूजन ये हेडिंग हो गया जी एक तरफ लिख लो न्यूक्लियर फिजन ऐसे न्यूक्लियर फ्यूजन ऐसे नोट बना करके लिख लो पॉइंट हम बोलते जाएंगे रफली लिखते जाओ उसको लैंग्वेज में हम शॉर्ट में यहाँ पे लिखते जाते हैं सबको अपना रेडी रखो पेन पेपर केवल ऐसी कंबल ओढ़ के नहीं बैठना है बैठ के कंबल ओढ़ के सुन रहा है कथा नहीं हो रहा है ध्यान रखना है हम लोग को जहां जरूरत होगा पूछेंगे बोलेंगे चलो
तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे तो डिफिनेशन से बताएं सब में हम कि हाउ टू स्टार्ट। पहला पॉइंट डिफिनेशन दोगे, क्या डिफिनेशन होगा छोटा सा लिख सकते हैं, जब डिटेल लिखते हैं केवल व्हाट डू यू मीन बाय तब बढ़िया से लिखेंगे, या छोटा कि क्या लिखेंगे जी, द हेवियर न्यूक्लियस या द स्प्लिटिंग ऑफ ए हेवियर न्यूक्लियस इंटू टू लाइटर न्यूक्लियाई इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। हो गया, उसमें ह्यूज अमाउंट प्रोड्यूस होता है, ये होता है वो जब केवल सुन लो, द स्प्लिटिंग ऑफ अ हेवियर न्यूक्लियस इंटू टू लाइटर न्यूक्लियाई इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। ये एकदम छोटा डिफिनेशन हुआ। कल जो बताए थे बड़ा में कैसे बोलोगे अगर आता व्हाट डू यू मीन बाय न्यूक्लियर फ्यूजन, सुन लो व्हाट डू यू मीन बाय न्यूक्लियर फ्यूजन आएगा तो थोड़ा बड़ा कि द स्प्लिटिंग ऑफ अ हेवियर न्यूक्लियस इंटू टू और मोर लाइटर न्यूक्लियाई बाय बॉम्बार्डिंग ऑफ स्लो न्यूट्रॉन्स इन विच अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिलीज इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। देख लो कितना बड़ा कर दिया, लेकिन अभी हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं, वी ऑलरेडी वी हैव नॉलेज अबाउट न्यूक्लियर फ्यूजन, दैट्स व्हाई हियर वी आर नॉट गोइंग टू राइट इन वेरी लार्ज, सिंपल सिंपल शॉर्ट पॉइंट्स। सो वंस अगेन, द स्प्लिटिंग ऑफ अ हेवियर न्यूक्लियस इंटू टू लाइटर न्यूक्लियाई इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। उसी तरह इधर द कॉम्बिनेशन ऑफ टू लाइटर न्यूक्लियाई टू प्रोड्यूस अ हेवियर न्यूक्लियस इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। क्लियर हो गया जी? चलो अब आगे बढ़े, तुम लोग बुक से फ्यूजन की फ्यूजन दोनों सुन लो, तुम लोग कितना बार रिपीट करें जी, फ्यूजन में ब्रेकिंग द स्प्लिटिंग ऑफ हेवियर न्यूक्लियस इंटू टू लाइटर न्यूक्लिया इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। फ्यूजन द कॉम्बिनेशन ऑफ टू लाइटर न्यूक्लियाई टू फॉर्म अ हेवियर न्यूक्लियस इज कॉल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। शॉर्ट में इसमें नहीं बताती, बड़ा हेवियर है ये दो लाइटर में टूटा, और इसमें क्या है दो लाइटर न्यूक्लियस छोटा छोटा मिल करके एक बड़ा सा बनाया, इसी को तो वर्ड में हम लैंग्वेज में बोल रहे हैं। चाहो तो एक पॉइंट भी बना सकते हो, इसमें भी ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी, इसमें भी ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी, एक पॉइंट भी हो गया। चलो तीसरा सुनते जाओ, फ्यूजन, फ्यूजन के लिए हम लोग का कोई भी टेम्परेचर चलेगा, मेनली यानी पार्टिकुलर टेम्परेचर इज नॉट रिक्वायर्ड, तो इट टेक्स और इट आकर्स एट ऑल टेम्परेचर। लेकिन जब उसका बात करते हैं कि न्यूक्लियर फ्यूजन, तो उसमें वेरी हाई टेम्परेचर इज रिक्वायर्ड, उसमें बोलता 4 to 15 million degree। देख लो कितना हाई टेम्परेचर रिक्वायर्ड, उन्होंने लैंग्वेज में लिखना इट आकर्स एट ऑल टेम्परेचर, इट नीड्स वेरी हाई टेम्परेचर, अगर वैल्यू याद है तो ठीक, नहीं तो सिंपली इतना लिखना इट रिक्वायर्स हाई टेम्परेचर या इट आकर्स एट वेरी हाई टेम्परेचर। ठीक है, तीन पॉइंट चार पॉइंट, अब चौथा पॉइंट में आ जाओ। इसमें हम लोग पढ़े थे कि इसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, कंट्रोल्ड रिएक्शन है, इट कैन बी कंट्रोल्ड रिएक्शन, इसका यू उल्टा कर देना अनकंट्रोल्ड रिएक्शन, इसको कंट्रोल नहीं कर सकते, लैंग्वेज लिखना इट कैन बी कंट्रोल्ड, इट कांट बी कंट्रोल्ड। जब इसको हम कंट्रोल करेंगे तो ऑफ कोर्स इट कैन बी यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इसमें लैंग्वेज में लिख रहे हैं कैन बी यूज फॉर प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ध्यान से देखते जाओ, मींस न्यूक्लियर फ्यूजन कैन बी यूज टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, इसमें अपना लैंग्वेज में लिख देना कांट बी यूज,
फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। हम पूरा नहीं लिख रहे हैं स्टेटमेंट, तुम लोग समझते जाओ यहाँ पे लिखते जाओगे। अब आओ हम यूज इसी को कर रहे हैं एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, फ्यूजन, फ्यूजन को नहीं, क्योंकि ये कंट्रोलेबल है, इससे हम इलेक्ट्रिसिटी कर सकते इससे नहीं। अब इसमें है काउजेज हार्मफुल रेडिएशन, देख लो इसमें जिसको यूज कर सकते हैं उसी से हार्मफुल रेडिएशन का खतरा है, इसमें इसका उल्टा नो हार्मफुल रेडिएशन। ठीक है, दिख रहा है सबको? तो इसमें रेडिएशन का खतरा है, इसलिए हम लोग इसको यूज करते हैं तो बहुत सतर्क होकर के, बहुत समझदार। इसमें आओ, इसमें बोलता है कि मेनली जो रॉ मटेरियल है वो यूरेनियम है, जो कि ऑलरेडी अपने आप में क्या है जी, लिमिटेड है और रेयर है। यूरेनियम इज यूज्ड, ध्यान देना, यूरेनियम इज नीडेड और यूज, या नीडेड लिखो, यूरेनियम इज नीडेड एज अ फ्यूल विच इज लिमिटेड और रेयर। ये लिमिटेड है, विच इज लिमिटेड और रेयर मीन्स इट इज अवेलेबल वेरी लेस अमाउंट, इट इज अवेलेबल इन वेरी लेस अमाउंट, दैट्स वाई वी हैव जस्ट रिटन इट इज लिमिटेड। एंड एज फार एज द प्रोडक्शन ऑफ फ्यूजन इज कंसर्न, हेयर हाइड्रोजन, जस्ट सी, हाइड्रोजन इज नीडेड, और हाइड्रोजन नीडेड है जो कि इसके तुलना में बहुत ज्यादा है। एंड हाइड्रोजन इज नीडेड विच इज अवेलेबल इजिली, इसके तुलना में इजिली अवेलेबल है, ये बना भी सकते हैं हम लोग, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस भी करते हैं। नोट करो जल्दी, 7 points आई हैव गिवन टिल नाउ, यू नीड टू कीप इन माइंड एटलीस्ट 3 points मेनली, बट हियर आई हैव गिवन 9 points, जस्ट सी वन मोर अबाउट द अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस, हियर लेस एनर्जी प्रोड्यूस इन कंपैरिजन टू दिस, लेस एनर्जी इज प्रोड्यूस देन फ्यूजन, यहां मोर एनर्जी, जस्ट सी लिसन एंड राइट डाउन, मोर एनर्जी इन कंपैरिजन टू व्हाट, फ्यूजन इज प्रोड्यूस्ड, मोर एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड देन फ्यूजन। क्लियर ना, दिख रहा सबको? हाँ जी, तुम लोग साफ साफ अच्छे से लिख लेना। एक लास्ट एग्जांपल दे देते हैं, फ्यूजन पर प्रिंसिपल पर बेस्ड है एटम बम, और इसमें है हाइड्रोजन बम और सोलर एनर्जी, जो सन से मिलता है एनर्जी, वहां पर फ्यूजन होता है, दो हाइड्रोजन मिलकर के हीलियम बनाता है, लॉट ऑफ एनर्जी, वही है हमारा सोलर एनर्जी का सोर्स। तो देख लो, सोलर एनर्जी फ्यूजन पर बेस्ड है, वो कंट्रोल्ड नहीं है, उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, नहीं तो हम बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करते, क्योंकि यहाँ रेडिएशन भी नहीं है, यहाँ ज्यादा से ज्यादा अमाउंट भी प्रोड्यूस हो रहा है, बट इट इज अनकंट्रोल्ड। सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंसेस, आई थिंक इट्स ओके, एंड फर्दर यू कैन सी इट्स कंसिक्वेंसेस ऑफ एनवायरमेंटल कंसिक्वेंसेस एंड इट्स इफेक्ट ऑन आवर एटमोस्फियर।